रात को कम से कम 10-12 गाड़ी का कांच टूटा रहेगा, बड़ी गाड़ी का, ट्रेलर का और आइसर का, और ये सबका कांच टूट गया है। गाड़ी आगे से उसी उठ गई है, टायर हिल रहे हैं। गाड़ी तो एकदम कब गई थी, ऐसा कि रात को पूछो मत, 3 बजे के बाद गई है। अगर सीएनजी का बाटला खुलता है भाई बड़ा कांड हो जाता था, ये पूरा का पूरा रोड ब्लॉक हो जाता था। तो यहाँ खड़ी थी अभी, वो गाड़ी कैसे कैसे करके वहाँ करवाए अभी। हाँ, ये गाड़ी की हालत देखो तो ऐसी हो गई यार, ये तो बहुत बुरी तरीके से एक्सीडेंट हुआ। और वो ऐसे आगे से उठ के ऐसी गई है, वो अंदर घुस गई थी गाड़ी में, अंदर घुस गई थी वो भाई है सुबह 3 बजे, और उसने मतलब इसको हिट किया। पूरी गाड़ी चला रही थी, नींद आ रही थी, और नींद आने के वजह से पता ही एक्सीडेंट हुआ। 2 महीना हुआ था गाड़ी लेके, और 2 महीने में ही कांड हो गया। हाँ वही, हाँ वो तो गाड़ी आगे से फिर चिपक गई ना यार, खत्म हो गया वैसे। फिर ये भी जाती थी, वो भी जाती थी। सीएनजी है, अगर ये गाड़ी का सीएनजी का बाटला फूटता है ना यार, तो वो भी गाड़ी जाती थी और ये भी गाड़ी जाती थी। ये देखो यार, पता नहीं ये ट्रक को क्या हो चुका है, आगे से पूरा पूरा उठ गया यार, बड़ा वाला सीन हो गया है इसके साथ। ये भी शायद ओवरलोड हो गया होगा, उसकी वजह से आगे से पूरी की पूरी गाड़ी उठ चुकी है। ये ऐसी हाइट में होती है, नीचे को पूरी की पूरी घिस गई है यार, सीएनजी गाड़ी है। पीछे एक तो सीएनजी का लोड, और ऊपर से ये टाइल्स ग्रेनेड वगैरह जो भी है उसका लोड, उसकी वजह से पूरी गाड़ी नीचे से बैठ गई। क्या हुआ भाई, है एक्सीडेंट हुआ क्या? ये तो पीछे से ऐसी हुई है, बट ये गाड़ी की हालत देखो तो ऐसी हो गई यार, ये तो बहुत बुरी तरीके से एक्सीडेंट हुआ। लेकिन मुझे लगता है इस गाड़ी ने उस गाड़ी को हिट किया होगा, तभी ऐसा कुछ हुआ। कब वो भाई है? सुबह 3 बजे, और उसने मतलब इसको हिट किया। तो लगा वगैरह तो नहीं ना किसी को कुछ हुआ तो नहीं ना? सब सेफ है। नई गाड़ी भी लग रहा है ये हाईवे बन रहा है ना, ऐसा लगता है सीन हो रहा है। नहीं ऐसा कुछ नहीं है यार, मतलब ओवरटेकिंग की वजह से हुआ रहेगा, इसने हिट कर दिया। देख इसकी तो पूरी की पूरी हालत ख़राब हो चुकी है गाइस। न्यू का ये गाड़ी है ये। हाँ आपकी गाड़ी है, आपकी गाड़ी है। मतलब हुआ कैसे, क्या हुआ क्या था? वो रात को हो गया, रात को हुआ, पर मतलब ब्रेकिंग का कुछ इश्यू हो गया फिर? हाँ झोप येत होते, मतलब झोप येत होती म्हणून असं झालं। ते कुठून आला तुम्ही? गुजरात। गाइस कैसा होगा पता है, गुजरात से गाड़ी आई थी ये, और आपकी म्हणजे तुमचीच गाडी आहे ना ही? तुमचीच गाडी आहे ना? आणि मोठा दादा, आणि ती गाडी कोणाची आहे? भैयावालीची, त्यांची। गाइस टेस्टिंग कैसा होगा पता है, गुजरात से गाड़ी निकली थी सुबह और 3 बजे का एक्सीडेंट हुआ है। और इनको पता है, जो भी गाड़ी चला रहे थे उनको नींद आ रही थी, और नींद आने की वजह से पता ही एक्सीडेंट हुआ। नवीनच गाड़ी है, 2 महीने भाई, 2 महीना हुआ था गाड़ी लेके ये, और 2 महीने में ही कांड हो गया। तुम्ही कुठे बसला होता? दुसरा टेम्पो, हे गाडी तिथे पुढे थांबली होती गाडी। ते एकत्रच चालली होती का गाडी दोन्ही पण? आमची 2 गाडी एकत्र चाललेली, हां ते पुढं होती, आपल्याला झोप आली, असं झोपेत ते होतं म्हणजे फक्त कोणाला काय व्हायला नाही पाहिजे, गाडीला पैसे टाकले काय होते बरं ती। 2 महीने हुआ था गाइस गाड़ी लेके, और 2 महीने में ऐसा कांड हो गया। क्या कर सकते हैं यार, जो होना है वही होगा। आपकी है तो मैं वो आपकी है, फिर ये वाली आपकी है।
और वो वाले आपके तो हुआ क्या था? ये तो बोल रहे इनको नींद आ गई थी, मतलब वैसा कुछ हुआ था। और वो ऐसे आगे से उठ कैसी गई है? वो अंदर घुस गई किसी गाड़ी ना, अंदर घुस गई थी। ऐसा जाता है ना। हाँ हाँ, मतलब आपके गाड़ी में किसी को कुछ हुआ नहीं ना? नहीं। सब सेफ है। हाँ। तो वही होना चाहिए, बाकी गाड़ी का क्या वो बन जाएगा क्या है? ये आ रहा है क्या? वो टोइंग वाले को बुलाया? काई रे फोटो लेके आप जाएंगे। नहीं टोइंग वाले को। अभी आएगा, कंपनी आ रही है, कंपनी का आदमी आएगा। हाँ हाँ, आइसर वाला ही आ रहा है। नहीं, जिसका माल है वो आएगा। पूरी भीड़ इकट्ठा हो गई है। सुबह सुबह 3 बजे का हुआ है ये। ए भाई है, सबको घाई लगी है, सबको घाई लगी है। अरे रात को कम से कम 10-12 का गाड़ी का कास्ट टूटा रहेगा, बड़ी गाड़ी का, ट्रेलर का और आइसर का, और ये सबका कास्ट टूट गया है। कैसे? मतलब उनको क्या ये साइन दिखाई नहीं देता क्या यार? ये साइन दिखाई नहीं देता लग रहा है उनको। गाड़ी तो यहाँ खड़ी थी अभी, वो गाड़ी कैसे कैसे करके वहाँ करवाए अभी। हाँ आगे गाड़ी खड़ी है ना उन लोग का, वो लोग आए थे जो रोड पे चलते हैं ना, हाँ हाँ हाँ। वो लोग आए थे, गाड़ी साइड करवा के गए। गाड़ी तो एकदम पक गई थी, ऐसा कि रात को पूछो मत, 3 बजे के बाद गई। ये ऐसी मतलब लोड की वजह से ऐसा पीछे आ गई है ये पूरा ये बीच में था, मतलब सरकने की वजह से इधर आ गया। पैकिंग मारा था, सब लकड़ा गिरा हुआ ना अंदर। हाँ हाँ वो आगे पैकिंग ब्रेकर बनाया हुआ था ताकि गाड़ी माल आगे ना जा सके, तो आगे ना जा सका, वो पीछे रिवर्स आ गई गाड़ी। जब ये धक्का मारा मैंने ब्रेक मार दिया, तो तुरंत बता रहा पूरा माल पीछे भाग के चला और गाड़ी आगे छूट गई। चलो किसी को कुछ होना नहीं चाहिए, बस किसी को अच्छा हो, कंडक्टर नहीं था। हाँ वही, थोड़े बच गए कंडक्टर। हाँ वो तो गाड़ी आगे से पूरी चिपक गई ना यार। अब वही एक देखो, एक और कांड हो गया उधर को, कैसी लोड होके जा रही है ये, पता नहीं क्या हो चुका है यार, सिर्फ एक्सीडेंट ही दिख रहे हैं। वो टाकी नहीं टूटा सीएनजी का। हाँ सीएनजी है ना, एक तो टाकी टूटा था ना, खत्म हो गया वैसे, जगह जल जाती। फिर ये भी जाती थी वो भी जाती थी। एक चीज़ पता है यार, एक तो ये गाड़ी सीएनजी है, अगर ये गाड़ी का सीएनजी का बाटला फूटता है ना यार, तो वो भी गाड़ी जाती थी और ये भी गाड़ी जाती थी। ठीक है, सीएनजी पूरी की पूरी फुल है। जो भाई है ना, वो भाई जो खड़े हैं वो भाई बता रहे थे, अगर सीएनजी का बाटला फूटता है भाई बड़ा कांड हो जाता था, ये पूरा का पूरा रोड ब्लॉक हो जाता था। और देखो गाड़ी आगे से कैसी उठ गई है, टायर हिल रहे हैं, टायर हिल रहे हैं। अगर हमको बनना होगा ना भाई, अब ऐसे देखो ना गाइस, इतनी है ना, पता है मेरे खंदे की इतनी गाड़ी पूरी उठ चुकी है। ये माल बीच में था, सेंटर से पीछे से हिट होते ही ना पीछे सरक गया माल वो, और इसकी वजह से गाड़ी ऐसा उड़ गई है, क्योंकि माल का ज़्यादा वेट है। अच्छा पता नहीं क्या हो चुका यार, मतलब पता इतने सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं ना, क्या बोलने का। एक्सीडेंट हो रहे हैं, एक्सीडेंट देख रहे हैं, तो यार इसीलिए बोलता हूँ बी सेफ, राइड के खुद ही, क्योंकि यार पता है लाइफ अपनी एक ही है, ज़िंदगी एक ही है, आराम से चलो, ज़िंदगी बचेगी। ज़्यादा बंदे पता है ओवरटेकिंग ऐसे मामले में आगे जाते हैं और ऊपर भी जाते हैं, इसलिए आराम से चलो, थोड़ा देर से पहुँचेंगे और कुछ नहीं, आधा 1 घंटा लेट होगा।